आज आ रहे हैं कफ का पार्ट 2 कफ मैकेनिज्म में। इसमें कह रहा है जो स्पॉन्टेनियस कफ है ना वो स्टिमुलेट होता है सेंसरी नर्व इंडिंग के द्वारा। तो कैसे? तो एडेप्टिंग रिसेप्टर को और सी फाइबर को क्या करके? स्टिमुलेट करके। और भी होता है क्या? तो केमिकल के द्वारा। कौन केमिकल? तो कैप्सिन। और किसके द्वारा होता है? तो मैकेनिकल, जैसे हेयर पॉल्यूशन ये सब हो जाए तो। ठीक है, तो सेंसरी नर्व के कारण क्या होगा? एडेप्टर और सी फाइबर। केमिकल किसके कारण होता है स्पॉन्टेनियस कफ? तो कैप्सिन के कारण। और मैकेनिकल किसके द्वारा होता है? तो एयर पॉपुलेशन के द्वारा, पॉल्यूशन। कैप्सिन केमिकल है जिसके कारण क्या होता है कि हमें कफ होता है। ये सब कफ रिफ्लेक्स को क्या करता है? इनिशिएट। सी फाइबर, एडेप्टिंग रिसेप्टर, कैप्सिन, एयर पॉल्यूशन, ये सब क्या करता है? कफ रिफ्लेक्स को इनिशिएट करता है, स्टार्ट करता है। एक एथाइनिक आयन केमिकल द ट्रांसिएंट रिसेप्टर पोटेंशियली वेनिलीड 1 फाउंड ऑन द रैपिडली अडेप्टिंग रिसेप्टर। जो अडेप्टिंग रिसेप्टर है ना उसमें कौन सा रिसेप्टर पाया जाता है जिसके कारण ये होता है? TRPV1। TRPV1 के जैसे कि देखो एडेप्टिंग रिसेप्टर में ये स्टिमुलेट कोई भी एक रिसेप्टर पे होता है ना, तो उस रिसेप्टर का नाम है TRPV1 जहाँ पे ये कफ का रिफ्लेक्स आता है। और सी फाइबर इज द रिसेप्टर फॉर कैप्सिन। माने ये जो कैप्सिन है ये आगे कहाँ जोड़ता है? तो या तो सी फाइबर पे या TRPV1 ऑफ एडेप्टिंग रिसेप्टर का पर। ठीक है, वहाँ पे कैप्सिन आके जुड़ता है जिसके कारण हमें कफ की तरह फीलिंग होती है। ठीक है, लेकिन जब ये कैप्सिन TRPV1 या सी फाइबर से जाके मिलेगा तो वो कैसा कफ होगा? क्रोनिक कफ होगा। अफरेंट नर्व इंडिंग रिचली इनर्वेट द फेरेंक्स। अफरेंट नर्व इंडिंग कहाँ तक पहुँचाता है? फेरेंक्स, लैरिंक्स और एयरवेज मतलब ब्रोंक्यूल्स तक पहुँच जाता है। इवन लंग पैरेन्काइमा मतलब अफरेंट नर्व इंडिंग पूरे लंग में जाता है। अब क्या कह रहा है? दे आर ऑल्सो लोकेटेड इन द एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स। मतलब सिर्फ ये लैरिंग्स, फेरिंग्स, ब्रोंक्यूल्स तक ही नहीं, एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर्स तक भी क्या हुआ? ये लोकेटेड है। कौन? अफरेंट नर्व इंडिंग। ये तो पता ही है। अब क्या कह रहा है? द ऑरिकुलर ब्रांच ऑफ वेगस नर्व आर्नोल नर्व। जो एक्सटर्नल ईयर मीटर्स में जो वेगस नर्व पाया जाता है उसको कहते हैं क्या? आर्नोल नर्व। कौन सा? आर्नोल नर्व। और ये कहाँ पर भी पाया जाता है? तो इसियोफेगस में। मतलब इसियोफेगस एक्सटर्नल ऑडिटरी मीटर मतलब एक्सटर्नल बाहर वाला कान, फेरिंग्स, लैरिंग्स, ब्रोंक्यूल्स, लंग पैरेन्काइमा सब में कौन सा पाया जाता है? अफरेंट नर्व इंडिंग पाया जाता है। ठीक है, सेंसरी सिंगल ट्रेवल फ्रॉम वाया द वेगस एंड सुपीरियर लैरिंजियल नर्व टू द रीजन ऑफ ब्रेन स्टेम इन द न्यूक्लियर ट्रैकस सोलिटरी। सच्ची बताओ तो ये सबसे उतना क्वेश्चन आएगा नहीं, इसलिए सिर्फ समझ लेना। जो सेंसरी सिग्नल है वो स्टार्ट होता है, ट्रैवल करता है वेगस के द्वारा। वेगस के द्वारा जब लैरिंग्स में जाता है तो वहाँ करता है सुपीरियर लैरिंजियल नर्व के द्वारा। और ये निकलता कहाँ है? तो ब्रेन स्टीम। तो फिजियो है ना ये? हाँ, तो फिजियो ज़्यादा नहीं आता है। न्यूक्लियस टैक्टस सोलिटस से निकलता है जो कफ सेंटर कहलाता है। अब पूछेगा कफ सेंटर क्या है? तो ब्रेन स्टीम इन द न्यूक्लियस टैक्टस सोलिटियस वैग्यूली, ये कफ सेंटर कहलाता है। कौन? ब्रेन स्टीम का न्यूक्लियस टैक्टस सोलिटियस। ठीक है, ये वाला एक है इम्पोर्टेंट। कफ रिफ्लेक्स इन्वॉल्व ए हाईली ऑर्केस्ट्राड सीरीज ऑफ इनवॉलेंट्री मसल कॉन्ट्रैक्शन। कफ रिफ्लेक्स में तुम्हारा वॉलेंट्री तो होता कुछ नहीं है, तो वही कह रहा है एक मसल्स का सीरीज चलता है, अपने आप काम करता है वो, विथ ए पोटेंशियल ऑफ इनपुट फ्रॉम द कॉर्टिकल पाथवे एज वेल। जैसे कि कौन कौन सा आता है? रिबकेज का मसल्स, लैरिंग्स, ये सब का मसल्स अपने आप एक सीरीज ऑफ मसल काम करता है, अकेले एक मसल के कारण ये नहीं हो सकता है। ठीक है, द वोकल कोड एडक्ट। अब कैसे होता है ये इम्पोर्टेंट है। वोकल कोड क्या करता है? एडक्ट करता है। एडक्ट मतलब दोनों एक दूसरे के पास आता है जिसके कारण क्या होता है? अपर एयरवेज में ऑक्लूजन मतलब ऑब्स्ट्रक्शन होता है। ठीक है, एक तो इम्पोर्टेंट था कि ब्रेन स्टेम इन द न्यूक्लियस क्या कहलाता है?
कफ सेंटर कहलाता है। एक तो ऑरिकुलर ब्रांचेज ऑफ वेगस को क्या कहते हैं, अर्नोद नर्व कहते हैं। अब क्या कह रहा है, तो वोकल कोड इसमें क्या करता है, एडक्ट करता है। क्या करता है, एडक्ट करता है, जिसके कारण क्या होता है, अपर एयरवेज में ऑक्लूजन, मतलब कि ऑक्लूजन मतलब क्या होता है, ऑब्स्ट्रक्शन होता है। अब क्या कह रहा है, एक्सपायरेटरी मसल कॉन्ट्रैक्ट, ये जो ऊपर बोला ना कि ए सीरीज ऑफ इन्वॉलेंटरी मसल होता है, तो वही बता रहा है कि कौन कौन सा ये होता है। तो सबसे पहले तो वोकल कोड क्या हुआ, एडक्ट हुआ, ठीक है। उसके बाद एक्सपायरेटरी मसल क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा। अगर ये वोकल कोड एडक्ट हुआ मतलब दोनों एक एड मतलब दोनों पास में जाना, एबडक्ट मतलब दोनों का दूर जाना। तो ये अगर वोकल कोड एडक्ट मतलब दोनों पास आएगा तो एरिया कम हो जाएगा ना, इसका मतलब कि अपर एयरवेज में ऑब्स्ट्रक्शन हो रहा है। एक्सपायरेटरी मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो क्या होगा, पॉजिटिव इंट्राथोरैसिक प्रेशर क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा। तो अंदर का प्रेशर हाई हो जाएगा, तो बताए थे ना जब अंदर का प्रेशर हाई हो जाता है तो वो बाहर की ओर आएगा। अगर बाहर का प्रेशर हाई है और थोरैसिक प्रेशर कम है तो अंदर की ओर आएगा। तो ये जब एक्सपायरेटरी मसल एक कॉन्ट्रैक्ट करता है तो अंदर का प्रेशर क्या हो जाता है, हाई हो जाता है विथ सडन रिलीज ऑफ लैरिंजियल कॉन्ट्रैक्शन। और क्या कह रहा है कि एकाएक क्या करेगा, लैरिंजियल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, लैरिंग्स हमारा क्या है, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ठीक है। एंड द रैपिड एक्सपायरेटरी फ्लो, तो इसके कारण क्या होता है, एकाएक बाहर में ये जो ऑक्सीजन है मतलब लंग का जो एयर है एकाएक क्या होता है, बाहर आता है, रैपिड आता है, ठीक है। जिसको हम क्या कहते हैं, फ्लो वॉल्यूम कर्व। मतलब कि इसमें क्या हुआ, इसमें ये हुआ कि एक तो वोकल को एडक्ट करता है जिसके कारण होता है, दूसरा थोरैसिक प्रेशर बढ़ता है, थोरैसिक प्रेशर बढ़ने के साथ साथ क्या होता है, लैरिंजियल कॉन्ट्रैक्शन होता है, लैरिंग्स हमारा कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो दोनों को मिला के क्या होता है, सडन एकाएक अंदर से पूरा हवा बाहर निकलता है जिसके कारण कफ होता है, ठीक है। एक तो वो हो गया। और इसको हम कैसे चेक करेंगे, तब फ्लो वॉल्यूम कर्व से। अब क्या कर रहा है, ब्रोंकियल स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन टुगेदर विद डायनेमिक कंप्रेशन ऑफ एयरवेज, नैरो एयरवेज ल्यूमेन एंड मैक्सिमाइज द वेलोसिटी ऑफ एक्सहेलेशन। और भी वेलोसिटी ऑफ एक्सहेलेशन मतलब बाहर जो हवा आता है उसकी कैपेसिटी को और बढ़ा देता है। कौन, तो ब्रोंकियल स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन। 3 अभी तक हो गया। एक तो हो गया वोकल कोड का एडक्ट करना, दूसरा एक्सपायरेटरी मसल का कॉन्ट्रैक्ट करना जिसके कारण पॉजिटिव इंट्राथोरैसिक प्रेशर हो जाएगा, ठीक है। और तीसरा हो गया लैरिंजियल कॉन्ट्रैक्शन। चौथा क्या हो जाएगा, ब्रोंकियल स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन। ब्रोंकियल स्मूथ मसल के ये कॉन्ट्रैक्शन क्या करता है, कॉम्प्रेस कर देता है एयरवेज को, माना जो हमारा ट्रैकिया उसको कॉम्प्रेस कर देगा जिसके कारण क्या होगा, नैरो हो जाएगा एयरवेज, जिसके कारण जो ये वेलोसिटी ऑफ एयर है बाहर निकलने का वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कह रहा है, द काइनेटिक एनर्जी अवेलेबल टू डिसलॉज म्यूकस फ्रॉम द इनसाइड ऑफ एयरवेज वॉल इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द, अच्छा क्या कह रहे हैं ना कि जो काइनेटिक एनर्जी है मतलब काइनेटिक एनर्जी जो है वो क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी, वेलोसिटी डायरेक्टली है ना, स्क्वायर ऑफ वेलोसिटी, ठीक है। वेलोसिटी ऑफ एक्सपायरेटरी एयरवेज मतलब कि कुछ मान लो ऐसे माना जाता है। तो क्या कह रहा है, काइनेटिक एनर्जी वेलोसिटी का स्क्वायर है। तो अगर वेलोसिटी कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा, तो काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा, 4। तो मतलब इतने ज़्यादा गुना से एनर्जी लगेगा निकलने में, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी क्या है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है वेलोसिटी ऑफ एक्सपायरेटरी फ्लो। ये वेलोसिटी ऑफ एक्सपायरेटरी एयर फ्लो क्या पे डिपेंड करता है, तो पहले तो ये वोकल कोड एडक्ट करेगा, दूसरा पॉजिटिव इंट्राथोरैक्सिक प्रेशर के कारण, तीसरा एक्सपायरेटरी मसल कॉन्ट्रैक्ट के कारण, चौथा लैरिंजियल कॉन्ट्रैक्शन के कारण, पांचवा स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्शन के कारण। सब कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, कोई भी रिलैक्स नहीं कर रहा है, ठीक है। तो क्या क्या कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, स्मूथ मसल, लैरिंग्स और एक्सपायरेटरी मसल, ठीक है। अब क्या कर रहा है, जब हम डीप ब्रेथ लेते हैं तो प्रीसीडिंग ए कफ, अब
ऑप्टिमाइज द फंक्शन ऑफ एक्सपायरेटरी मसल। जब हम इंस्पायरेशन करते हैं तो वही स्टार्ट कर देता है कफ का प्रोसीजर को, ठीक है, क्योंकि एक्सपायरेटरी मसल क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। कहने का मतलब है कि वोकल को एडक्ट कर जाएगा, स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, लरीजियर कॉन्ट्रैक्ट करेगा, ये सब स्टार्ट होता है। जब तक हवा अंदर नहीं जाएगा कैसे कॉन्ट्रैक्शन स्टार्ट होगा, ठीक है। यही सीरीज ऑफ रेपिटेटिव कफ क्या कर देता है, लंग वॉल्यूम को कम कर देता है, जिसके कारण पॉइंट ऑफ मैक्सिमम एक्सपायरेटरी वेलोसिटी क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है। मतलब क्या कर, ये बार बार ऐसे हो रहा है, जो ये कफ हो रहा है ये बार बार हो रहा है, वेलोसिटी ज़्यादा हो जा रहा है, तो इसके कारण ये क्या हो जाता है, एक सीरीज बन जाता है, जिसके कारण क्या होता है, कफ होते रहता है। अब क्या करा, इम्पेयर कफ। इम्पेयर कफ अगले वीडियो में हूँ क्या, एक बार में 2 पढ़ाना था ना।